आज हम करेंगे डिस्कस मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज एंड यूजेस ऑफ डाई नाइट्रोजन. सो डाई नाइट्रोजन वी नो इज एन इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ ग्रुप 15 ऑफ द पी ब्लॉक. सो इट इज कॉमर्शियली, दिस डाई नाइट्रोजन इज कॉमर्शियली produced by the liquefaction and fractional distillation of air. यानी we take air, उसको हम करते हैं liquefy, liquefy करने के बाद उसको करते हैं fractional distillation. So fractional distillation करने से क्या होता है, nitrogen जो है it distills out first because of its low boiling point, that is 77.2 Kelvin, leaving behind oxygen has boiling point 90 Kelvin. So this, because of its low boiling temperature, 77.2, it distills out first. So इस तरह हम कर सकते हैं commercially prepare या produce nitrogen को. Laboratory में हम कर सकते हैं nitrogen को produce. We have different methods. One of the method is laboratory में we treat aqueous solution of ammonium chloride. Ammonium chloride का aqueous solution लेते हैं. We treat aqueous solution ammonium chloride with sodium nitrite. So this is aqueous ammonium chloride aqueous solution. इसको करते हैं sodium nitrite. This is sodium nitrite. Nitrite. So we get nitrogen plus we get NaCl sodium chloride plus we get water. So यहाँ पर हमें nitrogen चाहिए था, ये हमें मिल गया. So this is the laboratory preparation. So in laboratory we can prepare nitrogen is prepared by the treatment of ammonium chloride with sodium nitrite, in aqueous solution ammonium chloride with sodium nitrite. So we can also prepare nitrogen by the thermal decomposition of ammonium dichromate. So ammonium dichromate, so this is ammonium, this is ammonium dichromate. This ammonium dichromate NH4 2 CR2O7 ammonium dichromate, इसको करते हैं thermal decomposition, यानी इसको heat करते हैं. Heat करने के बाद it breaks, ये break हो जाता है. ये we get N2 this nitrogen plus we get H2O water हमें मिलेगा और मिलेगा हमें CR2O3 यानी chromium oxide हमें मिलेगी. So यहाँ पर हमें nitrogen चाहिए था, this nitrogen. So nitrogen is prepared by the thermal decomposition of ammonium dichromate. We can also prepare pure nitrogen. अगर हमें pure nitrogen चाहिए, so it is prepared by the thermal decomposition of sodium or barium azide. Azide, barium azide. So we will take here. This is BaN3. This is barium azide. ये azide है, barium azide है. इसको हम करते हैं. बैरियम एजाइड को करते हैं हम डिकम्पोज बाय हीटिंग, देयर इज थर्मल डिकम्पोजिशन. हीट करते हैं, इट डिकम्पोजेस, वी विल गेट बैरियम, हमें मिलता है बैरियम प्लस मिलता है नाइट्रोजन. ये सारी रिएक्शन मैंने लिखी है ना, मैंने उनको बैलेंस नहीं किया है, ऐसे मैंने लिख दिया आपको. दीज आर अनबैलेंस्ड रिएक्शंस. सो दिस इज थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ बैरियम एजाइड. सो वी हैव डिफरेंट मेथड्स बाय विच वी कैन प्रिपेयर नाइट्रोजन इन द लेबोरेटरी. The first we have treatment of ammonium chloride with sodium nitrite. The second is by thermal decomposition of ammonium dichromate. And the third one, if we need pure nitrogen, so it is prepared by the thermal decomposition of sodium or barium azide. So these were methods of preparation of nitrogen. Now this nitrogen, जो ये nitrogen है, it is a in nitrogen जो है, it's a colorless, odorless. इसकी properties क्या है, प्रॉपर्टीज, इट इज कलरलेस, ऑर्डरलेस एंड टेस्टलेस गैस, टेस्टलेस. ये टेस्टलेस गैस है, कलरलेस, ऑर्डरलेस, टेस्टलेस. ऑल्सो इट इज नॉन टॉक्सिक, ये नॉन टॉक्सिक है, यानी हार्मफुल नहीं, जहरीला नहीं है, नॉन टॉक्सिक है. इट एग्जिस्ट इन टू स्टेबल आइसोटोप, इसके दो आइसोटोप होते हैं, एन
14 or N15, in N714, N715. These are two stable isotopes of nitrogen. That means it exists in two stable isotopes. It is soluble in water, but solubility is low in water. In low solubility is water. Low solubility in water. That is 23.2 centimeter cube per liter. In 8 liter mein 23.2 centimeter cube hai. Iska matlab low solubility in water hai iski. At 273 Kelvin is temperature pe. Agar hum temperature badhayenge to solubility will increase. In a 273 pe iski solubility itni hai. If you raise the temperature, the solubility increases. So iski solubility at 273 Kelvin and 1 bar pressure. Agar hum pressure bhi badhayenge, we know that when pressure increases, the solubility decays in a particular liquid increases. So is particular under these conditions, that means at 273 Kelvin and 1 bar pressure, its solubility is 23.2. So at high temperature, agar hum dekhiye na, for example, jo nitrogen hai at room temperature, the maine at room temperature it is inert. Ye inert hai. Inert ka matlab hai ye react nahi hota at low, at room temperature, because of uska reason hai, because of high value of बॉन्ड एंथैल्पी. इसकी बॉन्ड एंथैल्पी बहुत ज्यादा होती है, वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है. एन ट्रिपल बॉन्ड यानी कि जो यहाँ पर बॉन्ड एंथैल्पी इज वेरी मच हाई, दैट इज 941.4 किलो जूल्स पर मोल है. सो बिकॉज ऑफ दिस रीजन इट इज इनवर्ट एट रूम टेम्परेचर. बट एट हाई टेम्परेचर, अगर हम टेम्परेचर रेज कर देंगे, यानी एट एलिवेटेड टेम्परेचर, एट हाई टेम्परेचर, इट रिएक्ट्स. ये रिएक्ट होता है विद मेटल्स एज वेल एज नॉन मेटल्स. मेटल्स के साथ होता है रिएक्ट एज वेल एज नॉन मेटल्स. कुछ नॉन मेटल्स के साथ रिएक्ट होता है एट हाई टेम्परेचर. एट हाई टेम्परेचर मेटल्स से के साथ रिएक्ट होता है टू फॉर्म. मेटल्स के साथ ये बनाता है आयोनिक नाइट्राइड्स बनाता है आयोनिक नाइट्राइड्स. और नॉन मेटल्स के साथ बनाता है कोवेलेंट कोवेलेंट नाइट्राइड्स बनाता है नॉन मेटल्स के साथ. फॉर एग्जांपल इफ यू टेक हियर लिथियम प्लस N2, इट इज अ मेटल एट हाई टेम्परेचर. इन अ टेम्परेचर यहां पर हाई है, हाई टेम्परेचर, सो आई विल गेट Li3N. ये लिथियम नाइट्राइड है, दिस इज लिथियम नाइट्राइड. यहाँ पर जो नाइट्रोजन का ऑक्सीजन स्टेट है, दैट इज -1. यहाँ पर -1 है उसका ऑक्सीजन स्टेट. इसी तरह अगर हम लिखेंगे Mg, ये मैग्नीशियम मेटल है, प्लस M2, हाई टेम्परेचर, सो विल गेट Mg3N2. दिस इज मैग्नीशियम नाइट्राइड. ये मैग्नीशियम नाइट्राइड है, यहाँ पर ये मैग्नीशियम नाइट्राइड है. सो ये हो गया, दीज नाइट्राइड्स आर आयोनिक, ये आयोनिक नाइट्राइड्स होते हैं. मेटल्स के साथ ये आयोनिक नाइट्राइड्स बनाता है. अब इसी तरह कुछ नॉन मेटल्स साथ भी होता है. नॉन मेटल्स के साथ ये हाइड्रोजन है, गैस के साथ ये नॉन मेटल है, सो रिएक्ट होता है नाइट्रोजन के साथ, सो वी गेट अमोनिया. हमें मिलता है अमोनिया, बट दिस इज एट 773 केल्विन टेम्परेचर. ये हैबोरस प्रोसेस है, हैबोरस प्रोसेस में यहाँ पर प्रोड्यूस होता है अमोनिया. सो हैबोरस प्रोसेस में नाइट्रोजन रिएक्ट करता है हाइड्रोजन के साथ एट हाई प्रेशर एंड हाई एट हाई टेम्परेचर एंड हाई प्रेशर एंड वी गेट अमोनिया. इसी तरह यहाँ पर नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ मिलता है, बट एट 2000 केल्विन से वी गेट नाइट्रिक ऑक्साइड. हमें मिलता है NO, ये नाइट्रिक ऑक्साइड है, नाइट्रिक ऑक्साइड हमें मिलता है यहाँ पर. सो दिस वॉज अबाउट रिएक्शन ऑफ दिस नाइट्रोजन विथ मेटल्स एज वेल एज नॉन मेटल्स. सो इसके यूजेस भी कुछ है, इंडियन नाइट्रोजन के यूजेस. सबसे अहम यूज इसका, इट इज यूज टू प्रिपेयर अमोनिया. इससे हम इट इज यूज टू फॉर द मैन्युफैक्चर ऑफ अमोनिया, यानी अमोनिया को मैन्युफैक्चर करने के लिए हम नाइट्रोजन यूज करते हैं. इट इज वन ऑफ द इनग्रीडियंट देयर.
और कुछ और कुछ इंडस्ट्रियल केमिकल्स कंटेनिंग नाइट्रोजन, यानी बहुत सारे इंडस्ट्रियल केमिकल्स जिनमें नाइट्रोजन होता है उनको प्रिपेयर करने में हम करते हैं ये नाइट्रोजन यूज, डाई नाइट्रोजन करते हैं यूज. सो इट इज ऑल्सो यूज टू क्रिएट इनर्ट एटमोसफियर, यानी जहां पर हमें चाहिए इनर्ट एटमोसफियर वहां पर हम ये यूज करते हैं. सो नाइट्रोजन डाई नाइट्रोजन यूज टू क्रिएट इनर्ट एटमोसफियर पर्टिकुलरली इन आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री. आयरन और स्टील इंडस्ट्री में हम करते हैं इनर्ट एटमोसफियर क्रिएट by using this nitrogen. Also liquid nitrogen जो होता है liquid nitrogen it is used, इसको हम यूज करते हैं as a refrigerant, to preserve biological materials, food items, यानी इसको हम करते हैं as a refrigerant use to preserve biological materials, food items. So it is also used in this liquid nitrogen is also used in this cryo, yani as a refrigerant it is used in cryo surgery. It is a type of surgery where we need a low temperature, so this liquid nitrogen is used as a वहाँ पर ये as a refrigerant करते हैं use हम ये cryo surgery में. So this was about the methods of preparation, properties and uses of an important element of group 15, the first member of the group 15, that is dinitrogen. Okay.